क्या आप जानते हैं जापान में एक जगह है जहां सिर्फ एक बच्ची को लेने और छोड़ने के लिए ट्रेन आती है। उस ट्रेन में उस बच्ची के अलावा कोई नहीं चढ़ता। पूरी ट्रेन में वो बच्ची अकेले चढ़ती है। जिस एरिया में वो बच्ची रहती है वहां सवारी नहीं मिलती थी, इसलिए वहां के रेलवे स्टेशन को बंद कर दिया गया था। लेकिन वहां से रोज एक बच्ची स्कूल जाती थी। वहां कोई अन्य साधन नहीं थे, तो रेलवे ने इस स्टेशन को चालू करने का फैसला किया। दोस्तों, इसी तरह के जानकारी पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।